दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों मैं नाड़ीवेद राजीव सैनी। मेरा आज का वीडियो उन भाइयों के लिए, माता बहनों के लिए जिनको घुटने से दर्द हो गया है, घुटने से कट कट की आवाज़ें आती है, घुटने में गैप आ गया है, लिगामेंट आपका ख़राब हो चुका है, आप दवाई खा खा के थक चुके हैं, काफ़ी इलाज कराया लेकिन आराम नहीं लगता। आप बिल्कुल दवाई खा खा के ये सोचे कि हमारा घुटना बिल्कुल भी ठीक नहीं हो पाएगा, अब तो ऐसे ही रहना पड़ेगा। तो दोस्तों ये हमारी बताई हुई ये दवाई आप 1 महीना यूज कीजिएगा। जो भाई घुटने में दिक्कत है, घुटने का लिगामेंट ख़राब हो गया है, तो उनके लिए बहुत ही बढ़िया औषधि है। दोस्तों सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, ताकि और भाई भी फ़ायदा उठा सके। चलिए दोस्तों आपको बताते हैं आपको करना क्या है। हड़जोड़ 100 ग्राम, गोरखमुंडी 100 ग्राम, किक्कर 100 ग्राम और रूमी मस्तगी 200 आपको 20 ग्राम लेनी है। इन सबको पीस करके पाउडर बना लीजिएगा और खाना खाने से 1 घंटे पहले ठंडे पानी से आपको इनको लेना है, और ऐसे ही शाम को खाना खाने से 1 घंटा पहले आपको लेना है। और उसके बाद आपने फ्रिज रखना है, फ्रिज बहुत ही ज़रूरी है। आपको तेज़ तली मिर्च, ठंडी चीज़ें, चावल, खटाई ये सब बंद कर देनी है। मैदा से बनी हुई चीज़ें, कब्ज़ करने वाली चीज़ें बिल्कुल बंद करनी है दोस्तों। और आपने सुबह ही थोड़ा टहलना है, एक्सरसाइज करनी है, हल्की फुल्की घूमना है सुबह ही उठ के, तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। हमारी बताई गई दवाई आपको 1 महीना यूज़ करनी है। जिस भाई को अधिक जानकारी चाहिए वो हमारे दिए गए नंबर पर, स्क्रीन पे जो नंबर होगा उस पर कॉल कर सकते हैं, या हमारा औषधालय नाड़ीवेद औषधालय, जिला मुजफ्फरनगर, शाहपुर, बड़ौत रोड पे, बिग बाज़ार मार्केट, पुराने पेट्रोल के पंप के पास, वहाँ पे आप